अनावश्यक कारण से ट्रेन में चेन पुलिंग करना कानूनी अपराध है। इसमें पकड़ाए जाने पर संबंधित व्यक्ति पर जुर्माना या जेल की सजा हो सकती है। कुछ इसी तरह की जानकारियों के प्रति जागरूकता का अलग जगाने के लिए रेल मंडल रतलाम की आरपीएफ टीम ने बुधवार को स्कूली बच्चों को महत्वपूर्ण जानकारियां दी। TIMR मंसूरी के मार्गदर्शन में सबसे पहले रेलवे स्टेशन परिसर में मदरमारी, आगोशदीप इंटरनेशनल स्कूल एवं फातिमा कॉन्वेंट के लगभग 1000 से अधिक विद्यार्थियों के बीच नाटक का मंचन आरपीएफ के जवानों ने किया। कार्यक्रम का शुभारंभ TI अंसारी ने 1098 और 182 नंबर के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि चलती ट्रेन के दौरान यात्रियों के साथ कोई घटना हो जाती है तो वह रेलवे के हेल्पलाइन नंबर पर सीधा संपर्क कर सकते हैं। इन नंबरों पर सूचना मिलते ही संबंधित थानों का टीम अलर्ट होकर यात्री के पास पहुंचती है और मदद उपलब्ध कराती है। रेलवे टीम ने बताया कि ट्रेन में सफर करते समय किसी अनजान व्यक्ति के साथ खान पान नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा किया जाता है तो जहर खुरानी जैसी वारदात की संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता। असावधानी जो है सबके लिए जो है परेशानी का जो है सबब बन सकती है, तो ये एक हमारा प्रयास है। और दूसरी बात ये है कि कई इस तरह के जो है अपन लाइन जो है पार करना जो है एक आम बात समझते हैं, लेकिन कितनी बड़ी जो है एक दुर्घटना और एक जनहानि हो सकती है। तो इस चीज को ध्यान में रखें। और एक जो है ये अभी जो है ACP का जो है ये जो चेन पुलिंग का सिस्टम जो है नया दिया हुआ है। हंसी मजाक में, असावधानी में, अज्ञानतावश हम कई गलती कर बैठते हैं और उससे समय की बर्बादी होती है, समय नष्ट होता है, अन्य के जान माल की हानि होती है। हमारी लापरवाही से समय मूल्यवान है। बेवजह चेन न खींचे, रेल में इधर पार न बैठे, अपने लिए चलती रेलगाड़ी में ना बैठे बच्चे। बहुत ज्ञानवर्धक बातें हमारे अधिकारी ने दी। तहे दिल से मैं इनको नमन भी करती हूँ और सुरक्षा हमेशा बनाए रखते हैं। आपने गुनाह किया है, आपको रेल अधिनियम के तहत सजा मिलेगी। तो सर जी इसके साथ अब क्या होगा, अब क्या कार्रवाई होगी इसके साथ? अब कार्रवाई क्या, अब इनको पकड़ के हम आरपीएफ थाने लेके जाएंगे। वहाँ पे रेल अधिनियम की धारा 141 के तहत श्रीमान द्वारा जो इनके खिलाफ प्रकरण दर्ज होगा। फिर बाद में इनको जो है रेलवे न्यायालय के समक्ष पेश करेंगे।